ये दामा लगाते चल जाओ। मामा कर रहे ऊपर पकड़ रखा था। अच्छा वापस क्लोज कर हमारी बना कालिया गया एकदम से झंडा रोहन करते हुए हमारे माननीय अतिथि श्री नरेंद्र मोदी आ चुके हैं स्टेज पे। हमारे देश के लिए बहुत कुछ किया है, फार्म के लिए किया है इन्होंने। ये हमारा फार्म है, ये हमारा फार्म है और ये इनके बच्चे सारे के सारे सूर्य के फार्म। मिले तो